अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अक्टूबर 2024 है। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में आपसे प्रॉमिस किया था कि इसी वीक जो है कंक्रीट का काम हो जाएगा, कॉलम्स जो हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज काम जारी है। ये आप देख सकते हैं कि इस तरफ ये लिफ्ट्स का एरिया भी फिल किया जा रहा है कंक्रीट से, उसके साथ स्टेयर्स हैं और टोटल आपको ज़रा एक क्लोज शॉट देंगे। बाकी ये 16 कॉलम्स हैं जिसको आज हम कंप्लीट कर रहे हैं और कंप्लीट इसका आज ही हमने काम ख़त्म करना है और इसके बाद नेक्स्ट वीक में हम इंशाल्लाह टावर 2 का जो बेड का एरिया है जिसमें लिफ्ट्स हैं और स्टेयर्स हैं उस सब को कंप्लीट करेंगे। थैंक यू सो मच।